दोस्तों आज मैंने काफी सारा प्रिंटर रिपेयर किया है। मैं आपको दिखाता हूँ। ये जितने भी प्रिंटर आपको दिख रहे हैं सामने, ये सारे आज रिपेयर मैं किया हूँ। और अभी फिलहाल मैं 1005 प्रिंटर को रिपेयर कर रहा हूँ, बल्कि ये रिपेयर हो चुका है। इसमें गियर का प्रॉब्लम था, ये गियर मैंने चेंज कर दिया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। वैसे दोस्तों हमारे पास प्रिंटर भी रिपेयर होता है, लैपटॉप भी रिपेयर होता है, इंकजेट प्रिंटर हो या लेजर प्रिंटर हो, सभी प्रकार के प्रिंटर रिपेयर हो जाते हैं। और मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी कौन कौन सा प्रिंटर अभी रिपेयर करना है। तो देखिए ये सारे नीचे रखे हुए हैं और ये सारे जितने भी हैं 1007, 1005 और ये एडीएफ वाले प्रिंटर भी हैं जो साइड में अभी रिपेयर करना है। तो दोस्तों अगर आपको भी प्रिंटर या लैपटॉप रिपेयर कराना हो तो बेझिझक इस नंबर पे कॉल कर सकते हो। आपका भाई पूरा सपोर्ट करेगा।